दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन के स्पीकर में बहुत कम आवाज़ आती है, यानी कि आप कोई भी सॉन्ग या फिर गाना सुनते हैं या फिर कुछ भी सुनते हैं तो उसमें आवाज़ जो है बहुत कम आती है, ठीक है। आपको आवाज़ प्रॉपरली नहीं आ पाती है। जब आप नया फ़ोन लेते हैं तो आपकी जो फ़ोन की आवाज़ है बहुत तेज़ होती है, उसके बाद में धीरे धीरे वो कम होती रहती है। तो आज के इस ट्रिक में दोस्तों मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से अपने फ़ोन की आवाज़ को, अपने स्पीकर की आवाज़ को 500 गुना तक बढ़ा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, 500 गुना तक अपने मोबाइल फ़ोन की आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। और वो कैसे होगा, तो चलिए वीडियो में आगे मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है। दोस्तों, उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए आपको अपने सेटिंग्स में आ जाना है मोबाइल फ़ोन की। उसके बाद में आपको यहाँ पर नीचे की तरफ आ जाना है और नीचे की तरफ आने के बाद में आपको यहाँ पर एक सेटिंग्स देखने को मिलेगी, एडिशनल सेटिंग्स, ठीक है। आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है, ठीक है। जैसे दोस्तों आप यहाँ पर क्लिक करेंगे, आपके सामने एक सेटिंग्स और खोल करके आ जाएगी, यहाँ पर एक्सेसिबिलिटी, ठीक है। ये सभी फ़ोन में होती है, चाहे आपका कोई सा भी फ़ोन हो। तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। दोस्तों, यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने यहाँ पर 4 ऑप्शंस आ जाते हैं। पहला होता है जनरल, दूसरा होता है विज़न, तीसरा होता है हेयरिंग। तो आपको तीसरे वाले यानी कि हेयरिंग पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आपके सामने कुछ ऐसे ऑप्शंस आ जाएंगे। अब दोस्तों देखिए, यहाँ पर मोनो ऑडियो का एक ऑप्शन है। अगर ये यहाँ से ऑफ है तो आपको इसको सबसे पहले ऑन कर लेना है, ठीक है। ऑन करने के बाद में दोस्तों यहाँ से देखिए एक ये ऑप्शंस यहाँ पर आ रहा है लेफ़्ट और राइट करने का, ठीक है, यानी कि अपने वॉल्यूम को लेफ़्ट राइट करने का। तो आप जैसे चाहें इसको यहाँ से रख सकते हैं, आप बीच में भी रख सकते हैं। आप वैसे इसको बीच में ही रहने दीजिए, ठीक है, क्योंकि बीच में रहने देंगे तो लेफ़्ट और राइट दोनों तरफ बराबर आवाज़ आएगी, ठीक है। तो इसको यहाँ से ऑन कर देंगे तो आपकी जो स्पीकर की आवाज़ है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगी। अगर दोस्तों इससे भी आपकी आवाज़ जो है स्पीकर की वो इंक्रीज़ नहीं होती है तो आपको क्या करना होगा, आपको यहाँ से बिल्कुल बैक आ जाना है, ठीक है। दोस्तों बैक आने के बाद में आपको एक छोटी सी एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ेगी, जो कि एप्लीकेशन मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ, ठीक है। और ये एप्लीकेशन आपको कहाँ से मिलेगी ये भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो इसमें क्या होता है दोस्तों, ये ऐसे ओपन हो रही है, देखिए यहाँ पर आधे आधे डिस्प्ले पर ये ओपन होती है, ठीक है। आपके फ़ोन में भी ये ऐसे ही ओपन होगी। अब दोस्तों इसकी सेटिंग्स बताने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूँगा, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर दें, ताकि जब भी हम नई वीडियो डालेंगे आपके सामने नोटिफिकेशन सबसे पहले आएंगे। तो दोस्तों उसके बाद में आपको क्या करना है, देखिए यहाँ पर ये वाली सेटिंग्स को आपको यहाँ से, अगर ये थोड़ी बहुत कम है तो इसको यहाँ से फुल कर देना है, ठीक है, फुल यहाँ पर कर देना है। उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर एक सेटिंग्स का ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको यहाँ पर सेटिंग्स पर क्लिक कर देना है। उसके बाद में नीचे आएंगे तो आपको यहाँ पर एक और सेटिंग्स का ऑप्शंस मिलेगा, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पर जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने शो वॉल्यूम कंट्रोल का एक ऑप्शंस आएगा। अगर यहाँ से ये ऑफ है तो आप इसको सबसे पहले ऑन कर लेंगे, ठीक है। इसको यहाँ से इसको भी आपको ऑन कर देना है, ठीक है। उसके बाद में दोस्तों तीसरी सेटिंग जो इसमें है मैक्सिमम अलाउ बूस्ट, ठीक है। तो आपको यहाँ पर क्या करना है, इसको यहाँ से क्लिक करना है और आपको इसको यहाँ पर 80% पर क्लिक कर देना है, ठीक है। आपको दोस्तों यहाँ पर कभी भी 100% पर नहीं करना है, आपको सिर्फ 80% ही करना है। अगर आप 100% कर देते हैं तो आपका जो स्पीकर है मोबाइल फ़ोन का वो डैमेज भी हो सकता है। अब दोस्तों यहाँ से आपको बैक आ जाना है, ठीक है, फिर यहाँ से आपको बैक आ जाना है। उसके बाद में आपको यहाँ पर ये वाला जो लाइन है इसको क्या करना है, आपको यहाँ से इसको 20% पे कर देना है, ठीक है। आप इसको 20% पर कर देंगे, फिर आप अपने फ़ोन में कोई भी गाना सॉन्ग प्ले करके देख लेंगे कि आपकी आवाज़ कितनी बड़ी है, ठीक है। अगर आपको फिर भी आवाज़ कम लगती है तो आप इसको यहाँ से 40% पर कर देंगे, ठीक है। 40% यहाँ से आपको कर देना है। उसके बाद में आपको फिर से गाना सुनकर देख लेना है, ठीक है। अगर आपकी आवाज़ सही लग रही है, आपको मतलब काफ़ी लग रही है तो ठीक है, वरना आप क्या करना है, इसको यहाँ से आपको यहाँ से इसको फुल कर देना है। फुल पर दोस्तों ये 80% हो जाता है, ठीक है। लेकिन आप 80% पर इसको मत करना, अगर आपके फ़ोन में आवाज़ कम आ रही है तभी इसको करना। वैसे आपको यहाँ पर 40% पर ही रखना है इसको, तो आपके फ़ोन में बहुत अच्छी 500 गुना आवाज़ बढ़ जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप इस एप्लीकेशन का यूज़ करके अपने मोबाइल फ़ोन के स्पीकर की आवाज़ को बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं, ठीक है। अब दोस्तों ये ऐप आपको कहाँ से लेनी है, आपको अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद में आपको दोस्तों यहाँ पर सर्च कर देना है गुड डेव, ठीक है। तो आपको यहाँ से गुड डेव सर्च कर देना है, तो ये जो ऐप है आप यहाँ से बहुत ही आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने मोबाइल फ़ोन का स्पीकर की आवाज़ बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। चलिए मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।